कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियोस के लिए फ़नी साउंड इफ़ेक्ट कहां से डाउनलोड करेंगे। आपको एक बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन बताऊंगा जिसकी मदद से आपको बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएंगे एंड आपको एक ऐसा जिप फाइल प्रोवाइड करूँगा जिसमें कि आपको बहुत सारे फ़नी साउंड इफ़ेक्ट हैं। तो उस जिप फाइल को आपको कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है, और आपको कौन सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। मतलब कि आपको दो तरीका बताऊँगा, एक तो जिप फाइल हो गया, दूसरा आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। दोनों तरीकों को आप अगर फॉलो करते हैं तो आपके पास बहुत सारा साउंड इफेक्ट हो जाएगा और जिसकी मदद से आप एक अपना प्रॉपर वीडियो बना सकते हो, फिर चाहे आपका शॉर्ट वीडियो हो या फिर आपका लॉन्ग वीडियो हो। अब देखिए, अगर आप बिना साउंड इफेक्ट का वीडियो बनाते हैं तो उतना अच्छा नहीं लगेगा। अगर आप कोई भी वीडियो बनाओ, चाहे टेक्निकल वीडियो हो या फिर आपका फ़नी वीडियो है या फिर आप कोई अदर वीडियो बना रहे हो ना, उसमें आपको साउंड इफेक्ट अगर यूज़ करते हो तो काफ़ी कमाल का आपका वीडियो लगता है। तो मैं जो आपको जिप फाइल प्रोवाइड करूँगा इसमें आपको बहुत सारे फ़नी साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। जैसे आप कार्टून वीडियो बनाते हो तो कार्टून वीडियोज़ के भी लिए मिल जाएगा आपको वहाँ पे। गेमिंग का वीडियो बनाते हो, गेमिंग के लिए आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। तो बहुत सारा आपका साउंड इफेक्ट जिप फाइल के अंदर मैंने दे रखा है। तो उस जिप फाइल को आपको डाउनलोड कर लेना है एंड आपको कौन सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, क्या नाम है एप्लीकेशन का, तो सारा कुछ इसी वीडियो के अंदर सीखने को मिलने वाला है। वीडियो को ध्यान से देखना दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह का कंटेंट देखने के लिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो गाइस, सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। देन यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट लिखना है और ये एप्लीकेशन आएगा जिसका नाम है निंजा साउंड इफेक्ट। और चाहे तो आप डायरेक्टली यहाँ पे कॉमेडी साउंड इफेक्ट भी सर्च कर सकते हो और इस एप्लीकेशन का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप इसको डायरेक्टली जा करके डाउनलोड कर सकते हो। जैसे ही डाउनलोड होता है तो उसके बाद में आपको इसे इंस्टॉल करने के बाद यहाँ ओपन करना है। इस तरीके से आपके सामने प्रोसेस लेगा, थोड़ा सा वेट करना है और वेट करने के बाद में आपके सामने ये इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको 7 से 8 प्लेलिस्ट मिलेंगी जिसके अंदर भी आपको साउंड इफेक्ट मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने फर्स्ट वाला ओपन किया, साउंड इफेक्ट 1, और यहाँ पे मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ तो आप लोग सुन सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आपको अलग अलग तरीके के साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं जिनको आप प्ले कर सके, देख सकते हो, उसके बाद में ही आप उनको डाउनलोड कर सकते हो। तो आप पहले सुन लीजिएगा थोड़ा सा। सो गाइज़, आपने देखा कुछ इस तरीके से आपको मल्टीपल तरीके के साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको एक एक करके डाउनलोड कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको 3 लाइन्स का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। मान के चलिए सैड म्यूजिक 2 मैं क्लिक करता हूँ इस पर और इसको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड वाला आइकन मिलेगा, इस पर टैप करेंगे तो ये इस तरीके से डाउनलोडिंग हो जाएगा सक्सेसफुली। तो इस तरीके से आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। तो गाइज़, यहाँ पर आपको बहुत सारे फनी साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं जिनको डाउनलोड करके आप अपने मोबाइल की गैलरी में सेव कर सकते हैं एंड इनको ईजिली यूज़ कर सकते हो। होप आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसा हेल्पफुल कंटेंट देखने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।